गाइस ये बंदा यूट्यूब पे वीडियो देखता है जिसमें सोप वाले बैलून को फ्रिज में रख दिया जाता है तो गजब के तरीके से आज जम जाता है। उसे देखने के बाद आप लोगों की तरह इस बंदा को भी भरोसा नहीं होता है, ये रियल है फेक। उसे जानने के लिए घर पे ट्राई करने के बारे में सोचता है, उसी के बारे में सारा सेटअप कर लेता है। उसके बाद सोप वाला बैलून को बुला लेता है और उसके बाद वो अपने हाथ पे रख कर उसको फ्रीजर में डाल देता है। क्या सच में इस बंदा का भी उसी तरह सोप वाला बैलून जम जाएगा? वो देखने से पहले हे मेरे पर वो जो इस वीडियो को देख रहा है उसके माता पिता को हमको लंबा कर देना है। इसके लिए करना क्या पड़ेगा, इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखना पड़ेगा। और 5 आवर बीतने के बाद सच में उसी तरह इस बंदा का भी आइस बॉल बन जाता है। मतलब गजब यार।